अतुल और सरगम जी आपके लिए प्यार भरी शायरी लेकर आए हैं। तो चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। यूं तो मोहब्बत अमर नहीं होती, यूं तो मोहब्बत अमर नहीं होती, जब तक एक दूसरे की फिक्र नहीं होती, जब तक एक दूसरे की फिक्र नहीं होती। यूं तो आपसे शिकवे हजारों हैं, यूं तो आपसे शिकवे हजारों हैं, मगर आप बिन जिंदगी बसर भी तो नहीं होती, मगर आप बिन जिंदगी बसर भी तो नहीं होती।